सर हाँ सर यहाँ बंदे पानी करते सुनो सुनो इधर आओ। सरकार पहले से ही तैयारी में थी कि ये नकहरा गांव में हम लोग खड़े हैं और जिस तटबंध बनने की बात आप कर रहे हैं, अगर वो तटबंध बन जाए तो लगभग 84 गांव बाढ़ के पानी से निजात मिल सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे किसान भाइयों के अवरोध की वजह से वो तटबंध नहीं बन पाया। लेकिन फिर भी गोंडा का पूरा जिला प्रशासन मुस्तैदी के साथ तैयार है और एक अपने स्तर पे इन लोगों ने और ग्रामीणों के सहयोग से इन्होंने बंद बनाया है। लगातार 7-8 दिन 10 दिन से बारिश हो रही है। जैसे भी पोकलन थारी आकर के खड़ी है, डीएम साहब साथ में मौजूद हैं और एकाध दिन अगर इंद्र भगवान से राहत मिल जाए तो बिल्कुल इन पूरे नकहरा गांव के लोगों को ये बाढ़ से निजात दिलाने के लिए प्रशासन सक्षम है और उसकी पूरी मुस्तैदी के साथ तैयारी में है। प्रशासन भी है और शासन भी, और इसीलिए डीएम साहब का भी दौरा हो रहा है, तमाम अधिकारी आ रहे हैं। यहाँ बाढ़ राहत कैंप भी बन गया है जहाँ दवाइयाँ वगैरह भी उपलब्ध हैं, सिंचाई विभाग के भी लोग उपलब्ध हैं, पीएससी और प्रशासन के लोग भी यहाँ मुस्तैदी के साथ लगे हुए हैं। और हम लोग भी उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से जनता को बाढ़ से निजात दिलाने के लिए कि बाढ़ में परेशानियों का सामना न करना पड़े, जितना हो सके उसी के लिए हम लोग आए भी हैं। और पिछली बार भी जितना हो सका और इस बार हम लोग मुस्तैदी के साथ अभी तैयार हैं कि अगर इंद्र भगवान खुश रहेंगे तो बाढ़ से हम लोग। पिछले वर्ष जब सीएम आए थे तो उन्होंने तुरंत उसको बनाने का निर्देश दिया था, जो तटबंध कटा था 4.8 किलोमीटर। उसके बावजूद भी अभी भी बनाया नहीं जा सका। तो आप इंद्र भगवान की मतलब भगवान भरोसे? नहीं, हमने पहले ही कहा। आप उस बात को भी, आप मीडिया के लोग हैं तो आप इंद्र भगवान की तो नाम ले रहे हैं, लेकिन उस बात को भी आप ध्यान लें कि किसान भी हमारे अन्नदाता हैं, हमारे मालिक, और उनको इग्नोर करके हम कोई काम नहीं कर सकते। तो नकहरा गांव के लोगों ने, जैसे हम गांव ग्रामीणों से भी मैंने बात किया, उन लोगों की आपत्ति है कि चूँकि हम लोगों को दूसरे गांव में विस्थापित करके बसाने की बात हो रही है, वहाँ हमारा न ज़मीन है न जायदाद है, और इसलिए जब हम वहाँ पर जाएंगे तो हम कहाँ रहेंगे, ये हमारी कठिनाई है। अभी एक्सीएन साहब ने बताया कि लगभग मात्र 34 लोग ऐसे बचे हुए हैं जिनका ज़मीन आ रहा है, जो ज़मीन नहीं दिए। इसके अलावा बाकी जितना तटबंध बनना है उसकी पूरी तैयारी हो चुकी है। तो इसमें अभी हमने कहा, और डीएम साहब भी हैं, इस पर हम लोग विचार करेंगे कि शासन की सरकार की योजना में क्या है कि इनको विस्थापित करेंगे। तो माननीय मुख्यमंत्री आवास योजना बनी हुई है, क्या उसके तहत ये आच्छादित हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं। अगर होंगे, इस तरीके की व्यवस्था होगी, तब तत्काल तो नहीं लेकिन आगे इसका पुख्ता इंतजाम किया जाएगा। लेकिन हम कह सकते हैं कि अगर नकहरा के लोग अगर सहमत होते तो माननीय मुख्यमंत्री जी कह के गए थे, आज तटबंध बन करके तैयार होता। सर 2004 में बंधा था, इसलिए बंधा था कि यहाँ के लोगों ने याद मिले। लेकिन 2004 से 2018 तक इन 14 सालों में सर 14 साल हर साल बाढ़ इनको झेलनी पड़ी। आखिर इससे पूरी तरह निजात कब पाएंगे? अब देखिए, 14 साल की बात तो हम इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग तो रोज़ कह रहे हैं कि जो 14-15 वर्षों के अंदर जो सपा और बसपा की सरकार ने काम नहीं किया, उससे कई गुना ज़्यादा माननीय योगी जी के नेतृत्व में 14-15 महीने के अंदर उत्तर प्रदेश की सरकार में हमने काम किया है। और इसी का नतीजा रहा। पिछली बार बाढ़ आप कह रहे हैं कि चर्चा हुई है, सपा और बसपा सरकार में एक मंत्री का नाम बता दीजिए जो बाढ़ में आ गया हो यहाँ पे। एक कोई जिला प्रशासन के लोगों को बताइए। सीएम अगर आए हो बाढ़ के समय में तो बता दीजिए। हमें ध्यान है कि इस इलाके के भी पिछली सरकार में मंत्री रहे हैं, समाजवादी पार्टी की सरकार में कह सकता हूँ कि बाढ़ के इलाके में वो भी नहीं आए होंगे। लेकिन हम लोग एज ए प्रभारी मंत्री, एज ए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय योगी जी पिछली बार भी आए थे। पहली बार आज़ादी के 70 साल के इतिहास में पहले योगी आदित्यनाथ जी महाराज जी मुख्यमंत्री ऐसे थे जो बाढ़ पीड़ितों के बीच में गए और उनके दुख दर्द में अपनी सहभागिता किया और उनको राहत दिलाए। तो क्या माना कि बंधा राजनीतिक लड़ाई की भेंट चढ़ गया? कोई राजनीतिक लड़ाई की नहीं, बंधा को हम लोग रोकेंगे, उसी के लिए हम सब लोग आए हुए हैं। शासन भी है और प्रशासन भी है, और उसको मुस्तैदी से रोकने के लिए ही हम लोग आए हुए हैं। आप देख रहे होंगे कि 4-4, 5-5 पोकलेन जैसी भी सारी चीज़ें लगी हुई हैं, लेकिन जब तक उसको जाने का रास्ता नहीं होगा वो कहाँ से जा करके लगाए। तो इसलिए पूरा यहाँ प्रशासन, गोंडा का पूरा जिला प्रशासन मुस्तैदी के साथ उस बाढ़ से निजात पाने के लिए और रोकने के लिए सक्षम, और उसी के लिए हम लोग भी आए हुए। सर एल्गिन चरसड़ी तटबंध जो कि निर्माण लागत से कई गुना अपनी मरम्मत में खा चुका है। भ्रष्टाचार के मामले सामने आए थे। योगी सरकार मतलब के मंत्री, उन्होंने भी कहा था कि हम इस पे पूरी जांच करेंगे। आपने भी एक बार कहा था कि हम इसकी जांच करवाएंगे। मुख्यमंत्री जी आए थे, उन्होंने भी कहा था कि इसकी जांच करवाएंगे। लेकिन अभी तक उस सपा और बसपा के कार्यकाल में जो घपले हुए थे उनकी जांच नहीं हुई।
अच्छा, ये बताइए कि 14-15 महीने में घपला हो गया कि 14-15 सालों से घपला हुआ? और अगर 14-15 सालों से घपला हुआ है तो वही अधिकारी जांच करने वाले हैं, वही अधिकारी काम करने वाले हैं। तो इसलिए अभी आपने देखा होगा कि 2 दिन पहले माननीय मुख्यमंत्री जी ने कितना कठोर कदम उठाया है कि सीबीआई से लेकर के विजिलेंस और इस तरीके की जितनी जांचें लंबित रही उसको 2 महीने के अंदर निस्तारित करने का आदेश दिया। और हमारे समझ से जो आप पूछ रहे हैं वह भी जांच उसी के अंदर में ही होगी। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री जी किसी तरीके की जांच और पारदर्शिता के तौर पे उत्तर प्रदेश को चलाने के लिए और जनता से जो कमिटमेंट, उस कमिटमेंट पर खरा उतरने के लिए सरकार पूरी तरीके से कटिबद्ध है और उसी तरीके से सरकार काम कर रही है। सर ये तो सब गन्ना वन्ना बेकार है। अगर बैराज का पानी छूटा तो फिर पानी ऊपर होगी, पिछले साल पर पानी आएगा तो फिर आप लोगों को उधर जाना पड़ेगा। हाँ, कहीं ऊंचा स्थान और वैसे भी दिक्कत है जो कटान कर रही नदी से, यहाँ पे कटान कर रही है। हाँ, ये पूरा कट रहा है। अच्छा, पिछली बार जब बाढ़ आई थी तो ये कटान कहाँ था? तब तो काफी दूर था ना? ये नया वाला बंधा यहाँ से लगभग 200-150 मीटर पिछली बार जी, तो पिछली बार 150 मीटर कटा है, इस बार 50 मीटर कटा है। अभी तक 50 मीटर कट गया। 50 ये मीटर कितने दिन से पानी आ गया यहाँ? ये जो अस्थायी बांध बनाया गया है तो 50 मीटर छोड़ के ही बनाया गया है। अस्थायी बांध हो उधर आगे वाला ये है। वाला यही बना है। इससे पहले गाँव के लोगों ने अपने उससे रिसोर्सेज से बना लिया था उसे, तो ताकि ये पानी न फैले। इसी के कारण 1 महीने तक ये पानी पहले फैल गया होता। ये बंधा है कि अरार है? बंधा था, ये बांध बनाया बांध गया। बनाया ये गया था, अस्थायी बांध है सर, प्रशासन पीछे है सर। यहाँ से मुड़े इसके पीछे है। जी। तो फिर इधर जो बसे हुए लोग हैं इनको उधर स्थापित किया जाएगा। सर ये प्राविधान किया जाएगा, चूँकि ये लोग विरोध कर रहे हैं। हम लोगों ने प्रस्ताव किया था कि उनको बंधा चौड़ा करा देते यहाँ हैं। से कितना किलोमीटर दूर पे वो बंधा बनने की बात? नहीं, अब तो रह गई है 400-500 मीटर की दूरी रह गई है। ये यहाँ से लेकर जो पहले बंधा 800 मीटर की दूरी पे थी सर, प्रस्तावित ओरिजिनल जो हुआ था। नहीं, लेकिन ये बताइए कि अगर बंधा हम उधर बनाएंगे तो इधर को कटान से कैसे सर, रोकेंगे? ये उधर बनाने का क्या लाभ? नहीं, CWC से ये सैंक्शन है सर। तो ये हमारा परियोजना जो है ये यहाँ से लेके ये बंधा था। ये बंधा है, पहले ये बंधा था सर। ये वो नदी के अंदर कट चुका है। आज के डेट में यहाँ से 400 मीटर 300 मीटर अंदर है वो जो दिख रहा है नहीं, वो नहीं, शायद वो जहाँ हरा दिख रहा हरा है, दिख रहा है, वही हल्का हरा दिख रहा वो है। पहले था। पहले वही था। ये 2016 में कट गया सर। ये पहले बंधा था। हमारे समझ से ये सिम था, वो बंधा होगा दिख रहा है। ये कट गया सर। तो ये कट गया तो CWC की टीम ने दौरा किया और उसने कहा कि इसको सेटबैक करिए। तो 800 मीटर की दूरी पर 810 मीटर की दूरी पर उन्होंने सेटबैक कराया। दिल्ली से उन्होंने रिकमेंड किया था और ये बंधा पर पहुंच तो गया। इसमें ये कितने ये पूर्व आ रहे हैं? कितने ग्राम सभा? केवल एक यही जिसमें हम लोग यहाँ क्या आबादी नहीं, ये तो अंदर की पहले से अंदर है। यहाँ की आबादी कितने होगी? और लगभग 400 घर हैं सर और 1000 के आसपास। अच्छे घर हैं। इस योजना में इस परियोजना में नहीं प्राविधान इसमें है, नहीं। इसमें लैंड कास्ट है सर। तो ये हमारे इस पर प्राविधान थे। तो हम लोगों ने इस गांव, इधर काशीपुर है और प्रतापपुर है, ये 2 गांव ने तो बनने दिया। तो हम यहाँ तक बना चुके हैं और यहाँ इधर यहाँ तक यहाँ बेटा है वहाँ बना चुके हैं। ये एक गाँव कंप्लीट 2 किलोमीटर लंबा जो है इन्होंने बनने भी नहीं दिया, रजिस्ट्री भी नहीं की। नहीं, 30% रजिस्ट्री हो गई थी, लेकिन वो भी उन्होंने काम करने नहीं दिया। कोर्ट में चले गए PIL तक दाखिल किया सर, इसलिए वो रुका हुआ। तो ये हिस्सा अभी खुला हुआ। वही पता चला कि आप उधर बस वही ये इधर कटान है, बीच में रुका है, फिर इधर से कटान है। पिछले 2 हमें पिछले 4 दिन से लगातार बारिश हो रही है। जरा सा भी मौका मिला तो हमको रेनफोर्स कर देते हैं, थोड़ी मिट्टी और पड़ जाती है तो बात बन जाती है। पानी घट रहा है सर। आज कल शाम को 26 था, फिर वो 25 हुआ, अभी 23 के आसपास बता रहे हैं। लेकिन आज पानी बढ़ा है। लोगों का कहना है कि 3:30 बजे रात में कुछ कटान हुआ जिसकी वजह से 4 बजे जहाँ हम लोग खड़े थे उधर पानी आ गया। पानी तो मतलब टूट गया है। नहीं, वहाँ जहाँ हम लोग खड़े थे जी, वहीं बंधा टूटा। वहीं पे बंधा टूटा, वहाँ पानी आया हुआ। बेसिकली रिवर घटेगी सर और सुबह में उड़ पाएंगे। एक तो ये प्रायोरिटी। नंबर 2 बाकी जहाँ जैसे राजेपुरा में शुरू हुआ है अभी 10-12 परिवार
सबसे पहले वही प्रभावित होंगे। उनके लिए जी सर। राहत की और सब जो हमारे यहाँ कैंप पर है, फिलहाल यहाँ कैंप पर है। हाँ हाँ हाँ, अभी था बांध को बचाने का, अब है उसी से आधार पर आपदा अब आई है। एक खड़ंजा जो- मुड़ा नहीं, लेकिन अगर ये बंदे का पानी अगर खुल गया फाटक, नहीं सब खुला हुआ है, कोई फाटक बंद नहीं होता बारिश में, इसमें नहीं सब जो इधर सब खुले हुए हैं। जैसे फालतू होता तो वो खोल लेता है, तो इसमें तो खुला हुआ है। ये जैसे खतरे निशान नीचे जाएगा, ये जो देख लीजिए बांध बना हुआ है, जैसे ये बरसात हाँ बच जाए, राहत का तो ऑलरेडी चाहे है। बरसात भी होता रहे तो इसमें कुछ काम तो खींच ही नहीं जाएंगे। अब सर जेसीबी फंस जा रही है, पोकलेन कल मंगाया, पोकलेन गड़ी जा रही है, तो बारिश रुकी नहीं ना सर। आज पहली बार है कि बारिश रुकी हुई है। मॉर्निंग में हम लोग आ रहे तो वहाँ झींसी पड़ रही थी। हाँ, वो तो सबसे बड़ा जो इसमें अवरोध है सर बारिश है। लोकल बारिश नहीं होगी, 2 दिन सूखा मिल जाए सर, मैं इसको 10 वापस कर दूँगा। देखिए इसको ठीक करेंगे। ठीक है। दूसरा ये मिलेगा ना। यहाँ पे 5 दिन से बिजली नहीं आई, पता किया कि नहीं हमने? क्यों? गाँव के लोगों ने बताया, तो पूछा तो एक आदमी ने बताया जो बैंक चलाता है, उसने कहा कि साहब 3 दिन पहले बिजली आई 3 दिन थी। पहले मैं आया था तो एक वहाँ आदमी बिजली ने थी। कहा कि 5 दिन पहले बिजली आई थी। अभी हम लोग एक्सचेंज का फोन लगवा रहे हैं, आपके एडीएम साहब भी लगा रहे हैं, फोन नहीं उठा, पूरा सुरक्षित हो सुरक्षित हो जाएंगे। कहा भैया काहे नहीं आप लोग वो आग्रह को स्वीकार कर रहे हैं? हम लोग भी वहाँ जमीन ही नहीं पड़ती, जिन लोगों की जमीन पड़ी है। जमीन हम लोग पड़े भी वही चाह रहे भाई, थे। जमीन पड़े या वो ना लोग पड़े, आप बाकी बांध बन जाता तो हम लोग इधर से उधर की अपनी व्यवस्था बना लेते। नहीं, लेकिन इन लोगों को तो जमीन सरकार तो मुहैया कराई देगी, जब इधर से वो चलेंगे सर तो इसीलिए मुहैया करा देंगे। लेकिन- और सुनिए, एक लाज का आज हम दिखवा लेंगे, ये आवास योजना है, सर। उसमें यही है कि दैवीय आपदा में या इस तरीके के जिनके भी मकान गिर गए, ढह गए, तो उस तरीके के लोगों को हम आवास देने की योजना है, जिससे आग लग गया, कोई ऐसी घटना हो जाए, तो हमारी समझ से उस मामले में अगर विचार किया जाए तो पूरी बस्ती आ जाएगी। तो कहीं अगर जीएस लैंड है तो अपना वो करेंगे, बस जाएंगे, बाढ़ खत्म हो जाएगी तो अपना खेती करेंगे। जी जी खेती और के लिए जब- ये यही सर ये हम और वीडियो साहब और 2-3 और लोग ठीक ठीक सर।